द्वितीय डोज टीकाकरण को प्राथमिकता दि जाएगी। आज भुवनेश्वर एस्प्लानेड मॉल रे आरंभ होईछि वैक्सीनेशन ऑन व्हील। मुंबई परे भुवनेश्वर रे टीकाकरण व्यवस्था होईछि। 45 वर्ष अधिक वयस्कों को द्वितीय डोज टीकाकरण पर स्वतंत्र व्यवस्था होईछि। प्रथम दिन में 400 और तापर दैनिक 500 जन को टीका देवाकू लक्ष्य रही। समस्त टीका ग्रहीता ऑनलाइन रे निज निज स्लॉट बुकिंग करने को। लॉकडाउन चलता बेले टीका नेबाक आसुथिले आधार कार्ड सह प्रथम डोज प्रमाणपत्र धरिकी आसवाक पड़ो। सामाजिक दूरता को गुरुत्व दि जाउथिबारु कार रे ड्राइवर सह जणे और बाइक रे केवल जणे व्यक्ति टीका नेबा पई आसी परिबे बोली सूचना दैछंती बीएमसी कमिशनर। बापा प्रथम डोज जेहेतु बापा को काले नर्भस फील हम कि हाथ काटो यहाँ प्रथम डोज से नर्भस अच्छा से आफ्टर वैक्सीनेशन मुझे चलैक नहीं जावाई ड्राइव इन वैक्सीनेशन सेंटर कॉन्सेप्ट अच्छी ताको आम आज भुवनेश्वर प्रथम थर पर आरंभ करूँ। कमिशनर गतकाली से जो आइडियाटी देते आम एस्प्लानेड कर्तृपक्ष सहित डिस्कसन करते स्वागत करते। लोक मैंने कार रे आसी सुचारू रूपे गोटे शेड एरिया रे बसी पारे कौन गहली कौन चांसेस ना निज गाड़ी रे बसी वैक्सीनेशन हम से ऑब्जर्वेशन रे रहिबे एठी एवं जेतेबेले ठीक लागबो से जाई पारे।